वो रोज अलार्म बंद करता था, पर बेड से कभी उठता नहीं था। हर सुबह वही आवाज, तेज, बेचैन कर देने वाली। और उसका हाथ नींद में भी सीधा स्विच तक पहुंच जाता। लोग देखते और कहते, आलसी बच्चा है ये। फिर एक दिन अलार्म बजता रहा, बजता ही रहा, पर बंद नहीं हुआ। घर के अंदर कोई आया। कमरा बिल्कुल वैसे का वैसा था, पर बेड बिल्कुल ठंडा, क्योंकि वो अलार्म उठने के लिए नहीं लगाता था, बल्कि वो अलार्म लगाता था याद रखने के लिए।